العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. باب ما جاء في لباس رسول الله صلى الله عليه وسلم. عزیز طلبہ، اس باب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لباس سے متعلق روایتیں پیش کی جائیں گی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے کیسے ہوتے تھے، سفید لباس کو آپ پسند فرماتے تھے، کرتا اور قمیص والا لباس پسند فرماتے تھے، کرتے کی حیثیت کیا ہوتی تھی، ایسی چادر مبارک اوڑھتے تھے، نیا کپڑا پہنتے اس وقت کیا دعا فرماتے تھے، اسی طرح سے مختلف رنگوں کے لباس پہننے کے سلسلے میں بہت ساری روایتیں پیش کی جائیں گی. علماء نے کہا ہے کہ لباس کی پانچ قسمیں ہوتی ہیں، واجب، حرام، مستحب، مکروہ اور مباح. واجب لباس تو وہ ہے جو ستر پوشی کے لیے ہو، جس سے ستر عورت، شرمگاہ کو چھپانا، اس طرح کا لباس واجب اور ضروری. مندوب مستحب وہ لباس ہے جو اعلیٰ عمدہ قسم کا ہو، خوبصورت، جیسے عید بقرعید خوشی کے موقع پر پہنتے ہیں، نیا جوڑا، نیا کپڑا، اور جمعہ کے لیے جو دھلا دھلا ہے سفید کپڑا اچھا پہنا جاتا ہے، یہ مندوب مستحب ہے. حرام لباس وہ ہے کہ مرد ریشم کا کپڑا پہنے، یہ مردوں کے لیے حرام ہے. اور مکروہ لباس یہ ہے کہ آدمی غنی ہے، مالدار ہے، اچھا کپڑا پہن سکتا ہے، لیکن اتنا بخیل ہے کہ بخل کی وجہ سے انتہائی پھٹا پرانا کپڑا استعمال کرتا ہے، تو یہ اس کے لیے مکروہ ہے. اگر اللہ نے نعمت دی ہے تو اس کا اثر اس پر ظاہر ہونا چاہیے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے، فل یورا اثر نعمت علی، کہ تجھ پر اللہ کی نعمت کا اثر دکھا جانا چاہیے. اور مباح لباس وہ ہے جو ان تمام کے علاوہ عام طور پر جو استعمال کرتے ہیں. بہرحال یہ لباس کے سلسلے میں تھوڑی سی تفصیل تھی. آگے حدیث بیان کی جا رہی ہے. امام ترمذی کو استاد محمد بن حمید رازی ہیں، سند بیان کرتے ہوئے آخر میں فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن بریدہ نے ام سلمہ سے روایت فرمایا. ام سلمہ کہتی ہیں، کانا احب الثیاب الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القمیص، کہ کپڑوں میں سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ کپڑا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک قمیص ہے. قمیص کرتا. قمیص اور کرتے کے بارے میں احب الثیاب کہا گیا اس روایت میں، حالانکہ دوسری اور روایتیں ہیں جہاں حلہ یعنی یمنی دو چادریں، ایک جو اظہار کے طور پر استعمال کرتے اور ایک جو چادر کے طور پر بدن پہ اوڑھ لیتے، تو حلہ یمنی چادریں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھی. تو اب دونوں روایتوں میں تعارض ہے. اس تعارض کو دفع کرتے ہوئے محدثین نے ایک توجیہ فرمائی ہے کہ مخیط یعنی سلے ہوئے کپڑوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قمیص پسند تھی، کرتا پسند تھا، اور غیر مخیط بغیر سلے ہوئے کپڑوں میں حلہ یمنی چادریں پسند تھی. لہذا دونوں میں کوئی تعارض نہیں ہے، سلے ہوئے بغیر سلے ہوئے، یہ دونوں میں فرق ہے، قمیص سلے ہوئے اور یمنی چادر بغیر سلے ہوئے. البتہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قمیص اور کرتا والا لباس کیوں زیادہ محبوب تھا، اس کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ قمیص اور کرتا والا جو لباس ہوتا ہے وہ تمام بدن کو تقریباً ڈھانپ لیتا ہے،
इसी तरह से ये कुर्ता बदन पर हल्का फुल्का भी महसूस होता, इससे तवाज़ो ज़ाहिर होती है, तकब्बुर और फ़ख्र नहीं झलकता। इसी तरह इससे बदन ज़रा अच्छा साफ सुथरा महज़ब और ख़ूबसूरत जैसा आदमी नज़र आता है। इस वजह से कमीज़ वाला कपड़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़्यादा महबूब और पसंदीदा था। आगे की रिवायत है जिसमें मज़मून वही है हदीस का, बल्कि मतन हदीस भी वैसी है जैसे कि माकबल की रिवायत। यहाँ भी अब्दुल्ला बिन बुरैदा उम्मे सलमा से रिवायत करते, वो कहती है काना अहब्बु सियाब इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-क़मीस, कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को ज़्यादा महबूब और पसंदीदा कपड़ा कमीस। तो हदीस का मतन तो एक ही है लेकिन सनद में थोड़ा फ़र्क है। सनद में फ़र्क यह है कि पहली रिवायत में इमाम तिर्मिज़ी के जो उस्ताद हैं वो मोहम्मद बिन हुमैद राज़ी हैं, और दूसरी रिवायत में जो इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद हैं यहाँ अली बिन हुजर, ये इमाम तिर्मिज़ी से हदीस बयान करते हैं। तो गोया कि इस हदीस को इमाम तिर्मिज़ी ने जो हासिल किए वो दो दो उस्ताद से, मोहम्मद बिन हुमैद राज़ी से और अली बिन हुजर से। एक फ़र्क तो ये है, दूसरा फ़र्क ये है कि पहली जो रिवायत थी जिसमें इमाम तिर्मिज़ी कह रहे थे कि हमसे मोहम्मद बिन हुमैद राज़ी ने हदीस बयान की और वो कहते कि हमको फ़ज़ल बिन मूसा अबू तुमैला और ज़ैद बिन हुबाब ने ख़बर दी अब्दुल मोमिन बिन खालिद से रिवायत करके, और अब्दुल मोमिन बिन खालिद ने अब्दुल्ला बिन बुरैदा से रिवायत की, उन्होंने उम्मे सलमा से। गौर करें उस पहली रिवायत में मोहम्मद बिन हुमैद राज़ी जो इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद हैं, आगे वास्ता जो बताया गया तीन वास्ते फ़ज़ल बिन मूसा अबू तुमैला और ज़ैद बिन हुबाब, गोया के तीन शयूख और तीन वास्तों से फ़ज़ल बिन मूसा अबू तुमैला ज़ैद बिन हुबाब से यह हदीस उन तक पहुँची। और दूसरी रिवायत में अली बिन हुजर जो इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद हैं वो कहते हैं कि हमसे हदीस बयान की फ़ज़ल बिन मूसा ने, और फ़ज़ल बिन मूसा ने अब्दुल मोमिन बिन खालिद से, उन्होंने अब्दुल्ला बिन बुरैदा, उन्होंने उम्मे सलमा से। तो यहाँ पर इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद तक जो हदीस पहुँची है वो एक ही वास्ते से, सिर्फ फ़ज़ल बिन मूसा, और माकबूल में तीन वास्ते हैं, फ़ज़ल बिन मूसा भी, अबू तुमैला भी, ज़ैद बिन हुबाब भी। सिर्फ़ फ़ज़ल बिन मूसा है, इनके वास्ते से अब्दुल मोमिन से यह हदीस नकल की गई, अब और आगे जो सनद है वो बिल्कुल बराबर है। तो इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद तक जो हदीस पहुंची है वो एक वास्ते से या तीन वास्ते से, इस तरह दोनों रिवायतों में सनद का फ़र्क है। इसी बिना पर इमाम तिर्मिज़ी ने इस सनद के साथ भी इस हदीस को बयान कर दिया। आगे जो रिवायत है इमाम तिर्मिज़ी कहते हद्दसना ज़ियाद इब्न अय्यूब बगदादी, और आगे अब्दुल्ला बिन बुरैदा अन उम्मे ही अन उम्मे सलमा قالت كان احب الثياب الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبسه القميص। रिवायत का मज़मून तकरीबन वही है जो माखूल, लेकिन मतन हदीस में थोड़ा फ़र्क है, और इसी तरह सनद में तो बहुत फ़र्क है। माखूल में दो सनद के साथ हदीस बयान की गई,
वहाँ कहा गया था काना अहब्बुस सियाब इला रसूलुल्लाह सल्लम अल कमीस, और यहाँ जो मतन है उसमें है काना अहब्बुस सियाब इला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यलबसुहु अल कमीस। यलबसुहु का लफ्ज मतन में यहाँ शायद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कपड़ों में ज़्यादा महबूब जिसे आप ज़ेब तन करते थे पहनते थे कमीस, कुर्ता वाला कपड़ा होता था, आपको ज़्यादा पसंद है। माकबल की दो रिवायतें और ये रिवायत, गोया कुल तीन रिवायतें हुई हदीस का मजमून एक है। पहले दोनों रिवायतों में मतने हदीस में यलबसू का लफ्ज़ नहीं है, और इस तीसरी रिवायत में मतने हदीस के अंदर यलबसू का लफ्ज़ आ रहा। ये तो मतन का फ़र्क हुआ। सनद के एतबार से फ़र्क ये है कि पहले और दूसरी रिवायत में इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद अलग थे। पहली रिवायत मोहम्मद बिन हुमैद और दूसरी रिवायत में अली बिन हुजर, दोनों रिवायतों में इमाम तिर्मिज़ी के उस्ताद अलग अलग थे, लेकिन इस रिवायत में इमाम तिर्मिज़ी के जो उस्ताद हैं वो ज़ियाद बिन अय्यूब बगदादी हैं। तो एक तो सनद के एतबार से फ़र्क ये हुआ, दूसरा फ़र्क ये है कि आगे देखो अन अब्दुल्लाह इब्ने बुरैदा अन उम्मे ही अन उम्मे सलमा, अब्दुल्लाह बिन बुरैदा और हजरत उम्मे सलमा के दरमियान उम्मे ही का वास्ता भी यहाँ मजकूर है, लेकिन माकौल वाली दोनों रिवायतों में अब्दुल्लाह बिन बुरैदा डायरेक्ट उम्मे सलमा से रिवायत कर रहे हैं, दरमियान में अन उम्मे ही का कोई वास्ता नहीं है कि अब्दुल्लाह बिन बुरैदा अपनी माँ से रिवायत करते और वो उम्मे सलमा से, तो यहाँ उम्मे ही का जो वास्ता है ये सनद में इजाफा है। रही बात के उम्मे ही का उनकी वालदा उनकी माँ, वो माँ कौन है, उनका नाम क्या है, मुहद्दिसीन कहते हैं कि उनका नाम मालूम नहीं है, लेकिन नाम की जहालत की वजह से कि नाम मालूम नहीं है रिवायत में कोई असर नहीं होगा, इसलिए कि उनकी वालदा सहाबिया, और रिवायत है वस्सहाबत कुल्लु मदूल, सहाबा सब के सब अदल वाले हैं, लिहाजा वो मालूम हो, मारूफ हो, मजहूल हो, गैर मारूफ हो, इससे रिवायत पर कोई असर नहीं होगा। इमाम तिर्मिज़ी ने रिवायत बयान करके आगे फरमाया काल अबू ईसा यानी इमाम तिर्मिज़ी फरमाते कि हाकज़ा काला, इसी तरह से ज़ियाद बिन अय्यूब ने कहा अपनी हदीस में अन अब्दुल्ला बिन बुरैदा अन उम्मे ही, यानी मेरे उस्ताद ने वो हदीस जब बयान फरमाई तो यहाँ अब्दुल्ला बिन बुरैदा और उम्मे सलमा के दरमियान उम्मे ही का वास्ता जिक्र कर दिया, अन उम्मे सलमा। और इसी तरह से रवा गैर वाहिदीन के एक के अलावा यानी और कई दूसरे रावियों ने हदीस की रिवायत किए अबू तुमैला से, जो इस हदीस के रावी है माकबूल में आया, मिसल रिवायत ज़ियाद बिन अय्यूब की रिवायत की तरह, यानी जैसे ज़ियाद बिन अय्यूब की रिवायत में अनुम में ही है, उसी तरह अबू तुमैला की जो रिवायत है जो बहुत सारे रावियों ने बयान फरमाई है वहाँ पर भी अन उम्मे ही का वास्ता मजकूर है। और अबू तुमैला यजीद फी हाज़ल हदीस, इस हदीस में इजाफा करते हैं अन उम्मे ही का, वह आसा, और यही ज़्यादा सही है। गोया के अन उम्मे ही का वास्ता ज़्यादा सही है या अन उम्मे ही का वास्ता ज़्यादा सही नहीं है, मुसन्निफ ने फैसला कर दिया, फरमाया कि अब्दुल्ला बिन बुरैदा ने डायरेक्ट उम्मे सलमा से हदीस नहीं सुनी है, लिहाजा बीच में वास्ता होना चाहिए और वो वास्ता उनकी माँ का है, लिहाजा अन उम्मे ही वाला वास्ता जो इजाफा है सनद के अंदर अबू तुमैला ने उसको बयान किया है, और ज़ियाद बिन अय्यूब ने अपने सनद के साथ उसको ज़िक्र फरमाया, तो यही ज़्यादा सही है बनिस्बत
अन उम्मी के वास्ते के बगैर वाली रिवायत के, ये पूरी रिवायत है जो ख़त्म हो जाती है इंशाअल्लाह ताला कल से। हदीस जो इस बाब से मुतल्लिक और आगे आ रही हैं वो बयान की जाएंगी। वाखरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.